हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल मिनीज किचन। आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ, अगर आप लोग के पास जूसर नहीं है तो कैसे मिक्सर में पोमेग्रेनेट का जूस निकाल सकते हैं बहुत इजीली। पहले पोमेग्रेनेट को काटने के लिए उसका जो ऊपर का हिस्सा रहता है, जिस साइड में फ्लावर रहता है, उसको इस तरीके से राउंड शेप में कट कर लेंगे। ज़्यादा नीचे तक कट नहीं करेंगे। उसके बाद इसका एक लाइनिंग दिखने लगेगा आपको, तो उसी लाइनिंग में ऐसे लंबे लंबे स्ट्रिप में काट लेंगे और काटने के बाद ये कुछ ऐसे फ्लावर जैसे खुल जाएगा। तो इसको डिसीड करने के लिए और एक तरीका है, जो कि मैं और एक वीडियो बनाई हूँ, हाउ टू डिसीड पोमेग्रेनेट। तो उस वीडियो का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, उसमें आप लोग देख सकते हैं। नहीं तो आप ऐसे हाथ से भी उसको डिसीड कर सकते हैं। दोनों ही तरीका बहुत इजी है। और तो सारा जो पोमेग्रेनेट है उसको इस तरीके से डिसीड कर लेंगे और उसके अंदर जो वाइट झिल्ली टाइप का रहता है उसको भी हाथ से चुन के निकाल लेंगे। और इसको जो है ग्राइंडिंग जार में हम लोग डाल देंगे सारे पोमेग्रेनेट सीड्स को। अगर आप लोग के पास जूसर नहीं है तब भी आप लोग पोमेग्रेनेट का जूस निकाल सकते हैं ग्राइंडिंग जार से। इसके बाद इसमें थोड़ा सा पानी मिक्स करेंगे ताकि अच्छी तरीके से ग्राइंड हो जाए। ज़्यादा पानी मिक्स नहीं करना है। तो ये मैंने ग्राइंड कर लिया है और उसके बाद इसको छन्नी की हेल्प से आप लोग छान लेंगे। नहीं तो कॉटन का जो कपड़ा रहता है छोटा सा, जो बहुत पतला रहता है, उसमें भी छान सकते हैं। तो यहाँ पे मैं छोटा वाला छन्नी यूज कर रही हूँ, चाय जिसमें छानते हैं। तो आधा आधा करके निकाल रही हूँ। आप लोग चाहें तो बड़ा वाला छन्नी में भी कर सकते हैं। और अच्छे तरीके से इसको ऐसे प्रेस करके उसका जो सारा जो जूस है उसको एक्सट्रैक्ट कर लेंगे, निकाल लेंगे। और ये पोमेग्रेनेट जूस जो है बहुत हेल्दी होता है, तो हम लोग को ज़रूर पीना चाहिए। तो अगर आप लोग के पास जूसर नहीं है तो तब भी आप लोग मिक्सर जो है, ग्राइंडर है, उससे बना सकते हैं बहुत आसानी से। और ये 2 मिनट में ही बन जाता है, ज़्यादा टाइम भी नहीं लेता है। तो इसको मैं एक ग्लास का कंटेनर में, ग्लास में निकाल लूँगी। और इतने इजी से घर में बन रहा है तो क्यों बाहर से ख़रीदेंगे। ये नेचुरल पोमेग्रेनेट जूस जो है हम लोग कितना आसानी से 2 मिनट में ही निकाल लिए। देखिए इसका कलर भी कितना सुंदर दिख रहा है। तो बच्चों को अगर आप लोग देना चाहते हैं तो इसमें थोड़ा सा शुगर ऐड कर सकते हैं, नहीं तो ये ऐसे भी स्वीट रहता है। तो आई होप आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और नीचे थैंक यू फॉर वॉचिंग। प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।